नमस्कार दोस्तों, मैं रोशन आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे और आपके कुकिंग चैनल बना और खिलाओ में। दोस्तों, आज की रेसिपी है आलू के समोसों की। एकदम हलवाई जैसा टेस्ट आएगा आपके समोसों में। रेसिपी आप पूरा देखिएगा, आपके समोसे भी ऐसे क्रिस्पी और एकदम हलवाई जैसे बनेंगे। तो मेरे चैनल का कोई इंट्रो वगैरह नहीं, फालतू की टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, मैं सीधे रेसिपी पे आता हूं। तो सबसे पहले समोसों के लिए आलू की फिलिंग बना लेंगे। तो कढ़ाई में मैंने 2 चम्मच ऑयल ले लिया है। ऑयल जब गर्म हो जाए तो आधा चम्मच जीरा डाल देना है आपको। जीरा जब चटक जाए तो आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देना है। थोड़ा सा इसे पका लेंगे, थोड़ा सा 10 सेकेंड तक। अब हम इसमें चॉप की हुई हरी मिर्च डाल देंगे। 3 हरी मिर्च मैंने चॉप करके डाल दी है। गरम मसाला पाउडर आधा चम्मच डाल देंगे। आधा चम्मच मिर्च पाउडर डाल देंगे। नमक स्वाद अनुसार डाल देंगे। धनिया पाउडर आधा चम्मच और इसे थोड़ा सा भून लेंगे। लगभग 30 सेकेंड तक हम इसे भून लेंगे मसालों को। अब हम इसमें मटर डाल देंगे। मैंने छोटी कटोरी से 1 कटोरी मटर डाल दी है। जब मटर में से चटकने की आवाज आने लगे तब आपको इसमें उबले हुए आलू डाल देने हैं। आलू आपको एकदम बिल्कुल मैश नहीं कर लेना है, थोड़ा सा उसमें खड़े खड़े आलू भी रहने चाहिए। ये देख लीजिए, ऐसे आलू डालने के बाद आपको इसे अच्छी तरह से मिलाना है मसालों में। एकदम बारीक आपको मैश नहीं करना है आलू। अब हम इसमें हरा धनिया डाल देंगे, चॉप किया हुआ, और बस इसे थोड़ा सा मिला लेंगे। आलू डालने के बाद आपको 2 से 3 मिनट ही पकाना है। तो अब हमारी समोसों की फिलिंग तैयार हो चुकी है। इसे रख देते हैं ठंडा होने के लिए, बढ़ते हैं आगे। ये मैंने छन्नी ले ली है। सबसे पहले मैदा को छान लेंगे। 500 ग्राम मैंने मैदा ले लिया है, इसे मैं छान लूंगा पहले। अब इसमें मैं अजवाइन डाल दूंगा आधा चम्मच। स्वाद अनुसार नमक डाल देना है आपको। खाने का सोडा आधा छोटा चम्मच, और इसे अच्छी तरह से पहले आपको मिला लेना है। अब इसमें 4 से 5 चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने के बाद आपको इसे मिलाना है पहले अच्छी तरह से। हम अपनी हथेली का यूज करके अच्छी तरह से मैदे को मिलाएंगे और फिर इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक आटा गूंद लेंगे। ये देखिए, मैंने आटा गूंद लिया। अब मैं इसे किचन के फ्लोर पे रख लेता हूँ। और ये देखिए, ऐसे ही आपको तोड़ तोड़ के आटा गूंदना है। मेन पार्ट यही है, तभी आपके समोसे क्रिस्पी और खस्ता बनेंगे। आटा आपको, जैसे आप रोटियों के लिए आटा लगाते हैं, उससे थोड़ा टाइट गूंदना है आटा। तो अब हम इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं, बढ़ते हैं आगे। ये देखिए हमारा आटा कैसा हो गया। ये देखिए, ऐसा ही आपको आटा गूंदना है, थोड़ा टाइट गूंदना है। अब हम इस आटे में से लोई ले लेंगे, लोई बना लेंगे। अब हम इसे एकदम गोल आकार देंगे लोई को। थोड़ा सा मैदा ले लेंगे फ्लोर पे। अब हम इसे बेल लेंगे। दोस्तों, आपको इसे पतला भी नहीं बेलना है और ज्यादा मोटा भी नहीं बेलना है। ये देखिए, मैं आपको थिकनेस बता देता हूँ इसकी। ये देखिए, ऐसा ही आपको बेलना है। ज्यादा मोटा बेलेंगे तो समोसे आपके मोटे हो जाएंगे। अब इसे हम बीच में से कट कर लेते हैं। अब हम इसमें से एक पार्ट उठाएंगे इसका, और इसके साइड में वो देखिए सीधा जो है उस पे हम थोड़ा सा पानी लगा लेंगे। ये देखिए, ऐसे। और फिर दोनों कॉर्नर्स को पकड़ के आपको ट्रायंगल कर देना है। ये देखिए, दोनों कॉर्नर्स को पकड़ के क्रॉस कर देना है, और नीचे जो खुला हुआ है उसको थोड़ा सा सील कर देना है। और फिर हम इसे प्रेस कर लेंगे ताकि ये अच्छी तरह से चिपक जाए। ऐसे ये देखिए, ये अच्छी तरह से चिपक गया है। अब हम इसमें आलू की फिलिंग डाल देंगे, और आपको बहुत ज्यादा नहीं भरना है। ऊपर से आपको आधा इंच छोड़ देना है। मैंने 2 चम्मच इसमें आलू की फिलिंग डाली है, और थोड़ा सा प्रेस कर देंगे, और फिर से ऊपर की तरफ थोड़ा सा पानी लगाएंगे, और फिर दोनों साइड को हम प्रेस करके दबा देंगे, सील कर देंगे।
और इसे आपको पतला करना है, ऊपर के साइज को दबा दबा के आपको पतला कर देना है। अगर आप पतला नहीं करेंगे तो वहाँ बहुत मोटा हो जाएगा। उसके बाद हथेली पे रख के उसे दबा देना है ऐसे समोसे के आकार का। ये देखिए कितना अच्छा बन गया है। ऐसा ही हम दूसरा बना लेंगे। एक और मैं आपको दिखा देता हूँ। हाथों में लेना है, पानी लेना है आपको और फिर दोनों कॉर्नर्स को क्रॉस करके चिपका देना है और फिर नीचे से प्रेस कर देना है अच्छी तरह से। और इसमें अब हम आलू की फिलिंग डाल देंगे। मैं आपको इसलिए दोबारा बता रहा हूं कि आप अच्छी तरह से देख लें ताकि आपके समोसे फटे ना तेल में। अब हम इसे अच्छी तरह से सील कर देंगे। ये देखिए इसे पतला कर लेंगे ऊपर से, देखिए ऐसे, और हाथों पे रख के उसे दबा देंगे। देखिए मैंने सारे समोसे फिल करके बना लिए हैं। अब हम इसे तल लेंगे। तेल आपको मीडियम फ्लेम पे गरम करना है और जब आप इसमें समोसे डालें तो फ्लेम एकदम लो होना चाहिए और एक एक समोसे आपको इसमें डाल देने हैं। अगर आपका तेल ज़्यादा गरम हुआ तो समोसे क्रिस्पी बिल्कुल भी नहीं बनेंगे, अंदर से एकदम कच्चे रहेंगे। अब देखिए ये ऊपर आ चुका है। जब ये अपने आप समोसे ऊपर आ जाए तब आप समोसों को अलट पलट के तल सकते हैं। मैं सारे समोसे एक एक करके पलट दूंगा। ये देखिए ये गोल्डन ब्राउन होने लगे हैं। हमारे समोसे गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी को ये रेसिपी पसंद आई होगी और आप अपने घरों में इसे एक बार जरूर ट्राई करेंगे। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं फिर मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो, एक नए रेसिपी के साथ। तब तक बनाते रहिए और खिलाते रहिए। बनाओ और खिलाओ।